Hi guys, welcome back to my new video. Welcome back to my channel Everyday Special. Good morning. आज का व्लॉग मैं यहीं से स्टार्ट कर रही हूँ। 2 दिन से मेरी बेबी का तबीयत बिल्कुल भी ठीक नहीं है, कोल्ड एंड कफ है और बाहर बारिश कभी गर्म मौसम के कारण तबीयत ख़राब हो रहा है। हर घर-घर में एक वायरल फ़ीवर चल रहा है, तो मेरी बेटी का भी 2 दिन से तबीयत ठीक नहीं है। आज आप सबके साथ मैं यही शेयर करने वाली हूँ कि 3 एंड अ हाफ और 2 इयर्स अबव बेबी का आप किस तरह से केयर टेक कर सकते हो ड्यूरिंग कोल्ड एंड कफ एंड ऑल्सो फीवर के टाइम पे। तो सुबह उठ के सबसे पहले मैं यहाँ पे किचन में चली गई थी, जाके उसके लिए मैं बनाई थी काढ़ा, जिसको बासक पत्ता का काढ़ा कहते हैं। ये मेरी फ्रेंड रिंकी मुझे दी थी, घर के पास में ही वो रहती है और वो काढ़ा मैं बना के एम्प्टी स्टमक मानवी को ब्रश करने से पहले दूँगी। तो काढ़ा का रेसिपी मैं शॉर्ट्स वीडियो में शेयर कर दूँगी। आप लोग अपने बच्चे को ज़रूर देना अगर आपके बच्चे को भी कोल्ड एंड कफ हुआ है तो। तो ये गरम-गरम है, इसमें थोड़ा-सा हनी मिला के दे सकते हैं। हनी से पेट गरम भी होता है तो ताल मिश्री आप ऐड कर सकते हो। तो यहाँ पे मेरे पास फ़िलहाल तो ताल मिश्री नहीं था इसीलिए मैं हनी ऐड कर रही हूँ। मानवी को देने से पहले मैं खुद टेस्ट कर लेती हूँ हर एक चीज़ क्योंकि ये थोड़ा कढ़ा है, तो तीता लगेगा इसीलिए मैं पहले देख ली और गरम भी है कि नहीं है, उसके बाद जाके मानवी को दूँगी। तो मानवी को यहाँ पे ले जा रही हूँ, काढ़ा पिलाने के बाद ब्रश करवाऊँगी, लेकिन वो यहाँ पे खेल रही है प्राही के साथ बिकॉज़ था सैटरडे और यहाँ पे दोनों का स्कूल छुट्टी था इसीलिए वो लोग दोनों बहुत ही एन्जॉय करती है सैटरडे को बालकनी टू बालकनी खेलती है दोनों मिलके और मानवी यहाँ पे ब्रश करने के लिए बिल्कुल नहीं राज़ी हो रही थी बिकॉज़ कोल्ड एंड कफ फीवर होता है जब भी बच्चे लोग थोड़ा चिड़चिड़ हो जाते हैं और आफ्टर दैट मानवी फाइनली अपने आप बोली मम्मा मैं खुद से ब्रश करूँगी, तो मानवी खुद से ब्रश कर रही थी। और यहाँ पे कैमरा में भी देख रही है कि मैं देखो कितना अच्छा ब्रश करती हूँ, मानवी दिखा रही थी और ब्रश कर रही थी। Eh, jadi, ay pen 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 pen. Eh, pen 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 pen. Ini दिख रही है, दिख रही है। jadi istri kau गिर dalam तो मानवी का सारा काम मेरा ऑलमोस्ट फिनिश हो गया था, तो मैं यहाँ पे थोड़ा मेरा बेड को सँवार ले रही थी क्योंकि सो के उठने के बाद मैं सीधा उसके पास ही गई थी। उसको यहाँ पे देखो दवाई खिलाने के लिए भी कितना पीछे पड़ना होता है, उसको बिल्कुल नहीं पसंद है दवाई मेडिसिन खाना, तो फिर भी ज़बरदस्ती करके मैं उसको खिला रही थी। तो यहाँ पे मानवी को मैं ऑयल मसाज दे रही हूँ नहाने से पहले और नहाने के लिए मैंने यहाँ पे वार्म वाटर करके रखा है गीज़र ऑन करके क्योंकि ठंडा लगा हुआ है बच्चे को और आप कोल्ड वाटर से अगर नहलाओगे तो और ज़्यादा उसको जुकाम हो सकता है, तो इसलिए हमने यहाँ पे अच्छे से मसाज मानवी को दिया ऑयल सरसों का और इसमें आप ऑयल को गर्म ना करो, नॉर्मल ठंडे ऑयल से ही आप मसाज करें क्योंकि सरसों का तेल बहुत ज़्यादा गर्म ऑलरेडी होता है। तो मानवी को लेके मैं शावर करके निकाल रही हूँ और आईना के पास जाओ, आईना के पास खड़ी रहो, आईना देखो, आईना देखो। देखो। I am ready. बोल। वाह मानवी यहाँ रेडी हो गई है, मानवी लिपस्टिक लगाई है। तो मैं नहा के आ गई हूँ, अभी बारी है खाना बनाने का। तो गाइस
अभी खाना बनाऊंगी क्योंकि मैं नहा धोआ के आ गई हूँ। और आज खाने में क्या बन रहा है मैं आपको दिखाती हूँ। आज खाने में मैं बनाने वाली हूँ करेला फ्राई, जो कि मानवी के लिए बनेगा। और ये सजना का डंठा है और है यहाँ पे बैगन, जिसको मैं फ्राई करूँगी। और साथ में बनेगा ये वाला लाल साग। साग खाना बहुत हेल्दी होता है, इसीलिए मैं रोज़ थोड़ा थोड़ा बनाती हूँ ताकि मेरी बेटी को विटामिन प्रोटीन जो भी है वो सब कुछ मिले। और यहाँ पे उसका तबीयत ठीक नहीं है, इसीलिए मैं उसको दलिया दे रही हूँ। और यहाँ पे मैं सब वेजिटेबल मिला के यहाँ पे दलिया बनाई हूँ, जिसको मैं थोड़ा सा छौंकूंगी बटर लगा के। मतलब बटर से इसको छौंकना है थोड़ा सा। और पहले मैं बना लेती हूँ साग, उसके बाद में इसका बाकी का काम करूँगी। बटर डाली, उसके बाद जीरा डाल रही हूँ। दलिया को छौंकने का प्रोसेस मैं यहाँ पे दिखा रही हूँ। आफ्टर दैट इसमें मैं ऐड ऑन करूँगी ये जिंजर, जिसको मैंने इस तरह से क्रश करके रखा है। जिंजर डालने से अच्छा होता है, अगर आपके बच्चे को कोल्ड एंड कफ हुआ है तो इससे वो बहुत जल्दी रिकवर करता है। इसीलिए जिंजर डालना डेफिनेटली, अगर आप कुछ भी खाना बनाते हो उसमें। तो इसमें मैं मिर्चा ऐड नहीं करूँगी क्योंकि झाल हो जाएगा, मेरी बेटी स्पाइसी नहीं खाती है, तो इसीलिए। तो बस इस तरह से जैसे ही अदरक का स्मेल इससे निकल जाएगा, उसके बाद ही मैं इसमें डाल दूँगी बना हुआ दलिया। और सिर्फ दलिया नहीं खाएगी बाबू मेरा, साथ में खाएगी साग है, करेला का फ्राई है और है सजना का फ्राई। तो ये सब इसके साथ खिलाऊंगी बाबू को। तो यहाँ पे ये दलिया वो इस तरह से खाना बहुत पसंद करती है, मानवी को ऐसा दलिया पसंद है। और इसमें थोड़ा टेस्ट के लिए मैं ऐड करूँगी ब्राउन शुगर। रहा ब्राउन शुगर, जो कि टेस्ट इसका थोड़ा मीठा मीठा लगता है, इसीलिए मैं इसमें शुगर ऐड कर रही हूँ थोड़ा। तो गाइज ड्यूरिंग कोल्ड एंड कफ बच्चे को ना कभी भी कोई भी फ्रूट्स नहीं देना चाहिए एक्सेप्ट एप्पल। आप एप्पल दे सकते हो और दूसरा कोई भी फ्रूट्स आप ना दो। और ये गावा और ये कुकुम्बर तो बिल्कुल भी नहीं दो, क्योंकि इससे बच्चे को और भी ज़्यादा खांसी और सर्दी दोनों हो सकता है। आप मैंगो दे सकते हो। बिल्कुल भी नहीं मानो। हाँ क्या हुआ? हाँ अभी भात अभी खाएंगे बाबा, अभी दलिया खाएगी मेरी बेटी। बिल्कुल भी नहीं। देखो चोरनी को देखो, फ्रिज के अंदर घुसी है, निकलो फ्रिज के बाहर से। आपको ठंडा लगा है ना बच्चा मेरा, निकल। आ जाओ बाबू, अब हम गुस्सा हो जाएंगे। बोली कपड़ा में पूरा मेरा गिरा दियो। Just like any great journey, the beginning is very important. Getting home a pet can be done in two ways. First, through a verified breeder. ওলে বাবা আমার গুড গার্লটা, ওলে আমার শঙ্কুটা, ওলে বাবা আমার পক্কস। এই বাবা এটা